अभी मैंने थोड़े दिन पहले एक वीडियो बनाई थी जिसमें कि राव आईएएस सर्कल के 3 विद्यार्थियों की डूबने की वजह से मौत हो गई थी। लेकिन आप देख सकते हो कि राजनीतिक जो पद पे बैठे हुए लोग हैं ना, वो कितने ज़्यादा नीच किस्म के लोग हैं। मैं नीच कहते रहे कि डिसिप्लिन करिए, लेकिन नहीं की सुनी नहीं गई। छोड़ना यार, मंत्री से पूछ लेना। सर वो भी एक वीडियो भी जारी कर रहे हैं, इसको देख रहे हैं सर। करने दे, वो उनका काम है। सर वो कह रहे हैं कि बार बार सुनते नहीं। अच्छा मैं पूछ रहा हूँ सर, अगर आप कहना चाहें तो ठीक है सर। 2-3 बच्चों की जान गई है सर राजेंद्र नगर में, उसको लेकर के थोड़ा सा अगर सब ठीक है, गवर्नमेंट को रिपोर्ट कर दी, गवर्नमेंट से पूछ लो, ये सब बंद करिए। नहीं सर, मैं कह रहा था वो बार बार कह रहे हैं कि हमने आपको अलर्ट किया, अधिकारी सुन नहीं रहे थे, तो ऐसा हुआ था सर या बयान ही बयान? 3 बच्चों की जान गई है सर, इसके लिए मैं पूछ रहा था, अगर आप इस पर कुछ कहना चाहें सर। जो अधिकारी